हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं सोनू शर्मा नित्य इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों देख सकते हैं मेरे पास जो है एक एम्पलीफायर पड़ा हुआ है, 4440 डबल एसी का एम्पलीफायर है। और दोस्तों इसमें जो प्रॉब्लम था, मैंने जो है देख सकते हैं इसका सब मैंने वॉल्यूम निकाला हुआ है। यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है, ये देख लीजिए। दोस्तों इसमें क्या था, मैंने इसका वायर सब टूटा हुआ था, तो मैंने इसके वायर को इसमें जो है कनेक्शन कर दिया है, इसके वॉल्यूम को। तो सारा वायरिंग मैंने कंप्लीट कर दिया है। और देख सकते हैं ये जो ब्लूटूथ का इनपुट सप्लाई है, तो मैंने इसमें भी दे दिया है। और यहाँ पे आउटपुट है ये ब्लूटूथ पैनल से आउटपुट यहाँ से निकला हुआ है, तो ये भी हमारा जुड़ा हुआ है। बट यहाँ पे जो है हमारा साउंड है, जो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास साउंड है, जो उसमें कोई साउंड नहीं आ रहा है। मतलब इस जो बॉक्स हमारे पास लगा हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा साउंड बॉक्स है। तो इसमें दोस्तों क्या है कि इसमें साउंड नहीं आ रहा है। तो इसमें देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, कैसे सही करेंगे इसको। और देख सकते हैं यहाँ पे इसकी आईसी मैं देखा इसमें, तो वायरिंग करने के बाद देखा तो इसमें आईसी जो देख सकते हैं यहाँ पे, ये आईसी यहाँ पे एक जली हुई है। आपको मैं इधर से दिखा देता हूँ, देख सकते हैं कल आपको दिख रहा है। तो ये आईसी जो है यहाँ पे एक जली हुई आईसी, और दूसरी आईसी को हम चेक करेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, आवाज़ आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो वही सारा चीज़ हम चेक करेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर आपके घर में भी 4440 का डबल एसी का जो एम्पलीफायर पड़ा है, तो आप उसको कैसे रिपेयर करेंगे इस सिचुएशन को, कि हमारा जो है पावर आ रहा है, सब कुछ हो रहा है, बट हम उसमें से आवाज़ नहीं आ रहा है, तो उसको कैसे सही करेंगे, उसमें क्या प्रॉब्लम हो सकता है। तो सारा चीज़ आपको जानकारी मिलेगी इस वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहिए, और मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए, ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों, अभी जो है मैं आपको एक बार चालू करके दिखा देता हूँ, ठीक है। तो चलिए, मैं देखिए यहाँ पे चालू कर दिया हूँ, और देखिए अभी जो है यहाँ पे एम्पलीफायर के अंदर हम देख लेंगे कि हमारा पावर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी तो यहाँ पे कोई पावर नहीं आ रहा है। तो देखिए अभी जो है मैंने स्विच को अच्छे से चालू किया, तो देख सकते हैं यहाँ पे ब्लूटूथ में हमारा पावर आ चुका है, देख सकते हैं एकदम कंप्लीट है। और हमारा जो एम्पलीफायर है वो हमारा चल नहीं रहा है। क्यों दोस्तों नहीं चल रहा है? क्योंकि यहाँ से साउंड है वो नहीं आ रहा है। तो देखिए मैं चेंज करके दूसरे वाले में इसमें लगाते हैं, तो देख सकते हैं ये जो हमारा इधर वाले में हम लगाएंगे इसको, और देखेंगे कि हमारा ये जो है देख सकते हैं ये हमारा हम दूसरे वाले में लगा रहे हैं, फिर भी हमारा कोई साउंड नहीं आ रहा है, ठीक है। और सारे वॉल्यूम को हम जो है बढ़ा के देख सकते हैं, यहाँ पे देखेंगे कि ताकि जो है अगर जो है वॉल्यूम से अगर कोई दिक्कत होगा उसको। तो अभी देखिए मैंने उस सारे वॉल्यूम को जो है बढ़ा देता हूँ मैं, ताकि जो है यहाँ पे बढ़ा दूंगा मैं। तो दोस्तों वॉल्यूम से कोई दिक्कत नहीं आना चाहिए। हमिंग जो है थोड़ा थोड़ा इसमें आना चाहिए दोस्तों, क्योंकि साउंड लगाने के बाद इसमें हमिंग आता है, तो हमिंग इसमें जो है दोस्तों नहीं आ रहा है। और देख सकते हैं यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है इस जगह पे, ठीक है। ये वाला आईसी जो है बहुत ज़्यादा हीट कर रहा है, बट ये वाला आईसी हमारा बिल्कुल सही है। और यहाँ पे बहुत ज़्यादा हीट हो गया है दोस्तों, मैं कुछ बोल नहीं सकता, क्योंकि हम महसूस कर सकते हैं बहुत ज़्यादा हीट हो गया है। दोस्तों मैं पहले इस आईसी को निकालूंगा, और बाद में इस आईसी को मैं चेक करूंगा कि इस आईसी को निकालने के बाद ये प्रॉब्लम सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो मेरे पास दो आईसी भी रखे हुए हैं, ये नए वाले आईसी है, तो मैं इसी को इसमें लगाऊंगा। तो उससे पहले दोस्तों मैं पहले इस आईसी को निकालूंगा, और देखूंगा दोस्तों कि इसमें ये प्रॉब्लम जो है, मतलब आवाज़ इसमें आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो सारा कुछ हम देखेंगे। तो चलिए अभी जो है मैंने पावर को ऑफ़ कर दिया है, देख सकते हैं मैंने पावर को ऑफ कर दिया, और यहाँ से इसको निकाल लेता हूँ। और दोस्तों मैं जो ये वीडियो बना रहा हूँ, मैं दूसरी जगह से वीडियो बना रहा हूँ, तो मैं इसीलिए जो है आपको बैकग्राउंड में समझ में आ रहा होगा। तो अभी जो है देखिए ये जो इसका प्लेट है यहाँ पे बहुत ज़्यादा हीट हो गया, इसका हीट सिंक देख सकते हैं यहाँ पे जो लगा हुआ है, ये बहुत ज़्यादा हीट हो गया, इसको मैं पकड़ नहीं सकता क्योंकि बहुत ज़्यादा ये हीट हो रहा है। तो पहले मैं इस आईसी को निकालूंगा, और उसके बाद जो है एक बार चालू करके देखूँगा कि जो हमारा जो दूसरी वाली आईसी है वो सही है कि नहीं सही है। दोस्तों कभी कभी क्या होता है कि जो दूसरी वाली आईसी होती है उसके शॉर्ट होने की वजह से ये जो दोस्तों ये जो आईसी है दूसरी आईसी वो भी काम नहीं करती है। तो पहले हम इस आईसी को निकालेंगे, उसके बाद इसको चेक करेंगे, ठीक है। तो चलिए मैं इस आईसी को पहले निकाल लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये जो मैंने इसका हीट सिंक को निकाल दिया है, मैंने बाहर कर दिया है। और इसको अभी देखिए मैं आईसी को इसे ओपन करता हूँ इधर, और इसमें देखिए इसका कंडीशन जो है देख सकते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों इसका कंडीशन जो है बहुत ही डेंजर है, और ये आईसी अच्छे तरीके से जो है जल चुका है, इसलिए बार बार ये शॉर्टिंग कर रहा है और बहुत ज़्यादा हीट कर रहा है। और इस आईसी को भी हम चेक कर लेंगे, देखिए। तो ये वाला आईसी हमारा बिल्कुल जो है एकदम सही है, और ये वाला आईसी जो है एकदम जला हुआ है। बट इसमें भी देख लेंगे कि दोस्तों मैं जैसे बोला आपको कि इस आईसी के जो है शॉर्टिंग होने की वजह से भी ये दूसरी आईसी जो है काम नहीं करती है, ठीक है। कभी कभी ये सिचुएशन आता है इस बोर्ड में। तो इसको हम जो है हम इस आईसी को रहने देंगे, और पहले इस वाले आईसी को हम निकालेंगे, और उसके बाद जो है इसको चेंज करके देखेंगे जैसे मैंने आपको बताया है। तो चलिए मैं पहले इस आईसी को मैं निकाल लेता हूँ, ठीक है। चलिए दोस्तों अभी जो है इसका आईसी हम निकाल लेते हैं। देखते हैं मेरे पास डिशोल्डर वायर है, तो मैं इसी से इसको आईसी को निकालूंगा। दोस्तों इस वायर से आईसी निकालने से ये होता है दोस्तों, प्रिंट जो हमारा होता है वो प्रिंट जो है ख़राब नहीं होता है, बहुत ही अच्छे तरीके से हमारा आईसी बाहर आ जाता है। तो इसीलिए जो है डिशोल्डर वायर को यूज़ करना चाहिए ऐसे निकालते समय। देखिए अभी जो है मैं इसी से इसको आईसी को पूरा आईसी को निकाल लेता हूँ।
तो चलिए दोस्तों, तो मैं पूरा आईसी आपको निकाल के फिर आपसे मिलता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक आईसी को यहाँ पे निकाला है, बट फिर भी जो है यहाँ पे देख सकते हैं ये जो एक और आईसी इसमें जो लगी रहती है ये वाली, इसमें से भी जो है स्मोक निकल रहा है बहुत ज़्यादा, और ये बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है आईसी, मतलब ये दोनों ही आईसी हमारा शॉर्ट है। तो चलिए मैं एक बार चालू करके आपको दिखा देता हूँ। तो चलिए मैं यहाँ से पावर दे दिया हूँ, और इसमें जो है थोड़ा सा कोई भी जो है साउंड नहीं आ रहा है, और ये आईसी जो है बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है। आपको धीरे धीरे आपको समझ में आने लगेगा, क्योंकि ये धीरे धीरे जो है बहुत ज़्यादा हीट कर रहा है। क्योंकि दोस्तों ये आईसी जो है हमारा शॉर्टिंग है इसमें आईसी में, इसीलिए जो है इस तरीके का प्रॉब्लम जो है इसमें दिख रहा है। ठीक है, तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे जो है इसमें देख सकते हैं बहुत ज़्यादा स्मोक निकल रहा है यहाँ से, सकते हैं इस आईसी से बहुत ज़्यादा स्मोक निकलने लगा। क्योंकि दोस्तों दोनों ही आईसी शॉर्ट है, तो हमको दोनों आईसी को चेंज करना होगा, इसीलिए जो है, नहीं तो ये चलेगा नहीं। तो चलिए मैं इस दोनों इसको भी निकाल लेता हूँ, और फिर एक नया आईसी इसमें लगाएंगे और देखेंगे कि इसके बाद क्या फॉल्ट आ रहा है, उसको भी रिपेयर करेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहिए, वीडियो को स्किप नहीं करना है, क्योंकि आपको बहुत ही अच्छा इसमें कुछ सीखने को मिलेगा। क्योंकि दोस्तों ये एम्पलीफायर है, हर घर में एम्पलीफायर मिलता है। तो चलिए मैं इस आईसी को निकाल लेता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं अभी जो है हमने इस आईसी को यहाँ से निकाल दिया है, दोनों आईसी को रिमूव कर दिया है, और इसमें हम नया आईसी लगाएंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों हमने ये दो आईसी हमने ले लिया है, और इसी आईसी को हम इसमें लगाएंगे, और इसमें लगा के देखेंगे कि ये बराबर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो चलिए मैं इस आईसी को इसमें लगा लेते हैं चालू। चलिए दोस्तों अभी देख सकते हैं इस आईसी को हम इस तरीके से इसमें लगा देंगे ऐसे, और इसको ऐसे लगा के इसको पहले दोस्तों इसे मोड़ लेंगे, मोड़ के देख लेंगे कि हमारा जो है आईसी बराबर तरीके से यहाँ पे लग गया है। अब हमको सिर्फ सोल्डर करना है यहाँ पे। तो चलिए मैं इसको फटाफट यहाँ पे सोल्डर कर लूँगा, और उससे पहले दोस्तों हम क्या करेंगे, जो हमारा एक और आईसी है ये वाला आईसी देख रहे हैं आपको, तो इसको भी हम इसमें ऐसे लगा देंगे। तो चलिए दोस्तों हमारा ये जो आईसी है देख सकते हैं यहाँ पे लग चुका है। और दोस्तों हमको डायरेक्ट यहाँ पे सोल्डरिंग नहीं कर देना इस आईसी को, पहले हमको इस तरीके से इसमें ऐसे लगा लेना है, और इसके स्क्रू को यहाँ पे टाइट कर लूँगा। तो चलिए मैं इसका स्क्रू को टाइट कर लेता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे इसका हिटसिंग है, और हिटसिंग को हम इसी तरीके से यहाँ पे ऐसे लगा देंगे। ठीक है, और इसमें हम इसको टाइट कर लेंगे। तो चलिए मैं इसको टाइट कर लेता हूँ फटाफट। चलिए दोस्तों मैं इसको इसमें लगा लेता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रू है, मैं इसको सारे स्क्रू को धीरे धीरे ऐसे टाइट कर लूँगा को। ठीक है, चलिए इसको अच्छे से मैंने टाइट कर दिया है, और देख सकते हैं मैंने दोनों ही आईसी को अच्छे से टाइट कर दिया। इसका पिन बाहर निकला हुआ होना चाहिए, ठीक है, नहीं तो आईसी जो है ये बराबर काम नहीं करेगी, क्योंकि पिन इसके कभी अंदर बाहर भी हो जाते हैं। तो जो नहीं निकला है उसको पीछे से ऐसे धीरे से हल्का सा इसको ऐसे प्रेस करेंगे तो नीचे चला जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम इसको हल्का हल्का जो पिन हमारा बाहर नहीं निकला उसी को हम इसे प्रेस करके पीछे से बाहर कर लेंगे। ये आप पहले भी कर सकते हैं, बट आप अभी भी कर लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए हमारा जो है कंप्लीट हो चुका है। अब इसमें हम सोल्डर करेंगे, और इसको अच्छे से हम इसमें सोल्डर कर लेंगे। चलो तो दोस्तों हमारा एक आईसी जो है सोल्डर हो चुका है। अब दूसरा आईसी को भी हम इसी तरीके से सोल्डर कर देंगे। तो अभी जो है हमारा आईसी जो है देख सकते हैं ये लग चुका है, और एक पिन यहाँ पे जो है सोल्डरिंग पेंडिंग है, तो मैं इसको क्लियर कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं हमारा सारा सोल्डरिंग कंप्लीट हो चुका है आईसी का, और यहाँ पे देख सकते हैं हमारा सब कुछ कंप्लीट यहाँ पे सोल्डर हो चुका है। ठीक है, और यहाँ पे थोड़ा सा हम दोस्तों इस स्क्रू ड्राइवर से हमको ऐसे कर देना है, स्क्रैच कर देना है। क्योंकि दोस्तों क्या होता है कभी कभी सोल्डर करते समय इसका जो सोल्डर है यहाँ पे रंगा है जो एक में चिपक जाता है एक साथ, तो इसमें क्या होता है शॉर्टिंग का चलो चांस बन जाता है। तो इसको हम क्लियर कर लेंगे इस तरीके से करके। और यहाँ पे आप चाहे तो आपको पास आप थिनर से जो है या पेट्रोल से आप क्लीन कर सकते हैं, ब्रश से। ठीक है, तो आपको इस तरीके से यहाँ पे सोल्डरिंग कर देना है। तो हमारा काम हो चुका है, देख सकते हैं अच्छे तरीके से सोल्डर हो चुका है। ठीक है, तो चलिए हमारा सोल्डरिंग हो चुका है और हमारा सारा कुछ कंप्लीट है। अब दोस्तों हम इसमें पावर देकर देखेंगे कि हमारा जो है एम्पलीफायर चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो आइए हम इसमें जो है पावर देकर देख लेंगे। चलिए दोस्तों अभी जो है यहाँ पे देख सकते हैं मैंने दोनों आईसी को लगा दिया, मैं इसमें पावर भी दे दिया हूँ, और यहाँ से स्विच को ऑन करता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ स्पीकर में एकदम आवाज़, तो देख सकते हैं इस टाइप का आवाज़ आ चुका है, यानी हमारा जो एम्पलीफायर है वह कंप्लीट बन चुका है। तो दोस्तों इसी तरीके से जो है आपका एम्पलीफायर को आप रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों आज के लिए इतना, मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।